सो हे गाइस, अगर आपका भी बजट है यहाँ पे 30,000 रुपीज़ का और आप जो कि एक पीसी बिल्ड करना चाहिए इस गेमिंग पीसी बिल्ड 30,000 रुपीज़ के अंदर रहते हुए, तो यार इस वीडियो की देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पे आप जो कि पीसी बिल्ड सजेस्ट करूँगा जिस पे कि आप जो कि ये अच्छी किसी लेवल की गेमिंग कर सकेंगे। साथ ही में यहाँ पे आप जो कि ये वीडियो एडिटिंग भी बहुत ही बड़ा लेवल की कर पाएंगे। एंड ये जो कि एक फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड होने वाला है, तो यार आप जो कि इन फ्यूचर में जो कि ग्राफिक कार्ड भी यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। ना वैसे मैं यहाँ पे आपको कि एक APU बेस्ड पीसी बिल्ड बताऊंगा, और बस ये वाला पीसी जो कि इंटेल बेस्ड यहाँ पे जो कि पीसी बिल्ड होगा। तो यार बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पे वीडियो होने वाली है। तो यार वीडियो के अंदर इतनी ही है। चैनल पे नया चैनल जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो और को लाइक करो मत जाना। सो हे गाइस, जिससे के लिए यू वाचिंग टेक एडमायर विद विशिंग मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यार इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि इंटेल की तरफ से अलग कोर आई थी 10105 जो कि APU का यूज़ किया गाइस। नॉइज यहाँ पे मैं जो कि 10100 भी आपको सजेस्ट कर सकता था, बट यार 10105 जो कि 10100 से भी थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको जो बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देगा। अगर इसमें आपको जो कि थोड़ा बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस रहेगा 10100 के मुकाबले। तो इस वजह से यहाँ पे जो कि आप 10105 ही यूज़ करना आपकी बिल्ड में। इसमें आपको जो कि 4 कोर 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं गाइस। 3.7 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे आपको जो कि बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4.4 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे आपको जो कि बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है गाइस। 6 MB की यहाँ पे उसकी इंटेल स्मार्ट केज मेमोरी देखने को मिलती है। 14 नैनोमीटर पे बेस्ड यहाँ पे उसकी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। 64 वॉट की यहाँ पे उसकी TDP देखने को मिलती है। अगर 2666 मेगाहर्ट्ज़ की डुअल चैनल रैम का जो कि प्रोसेसर सपोर्ट करता है। इसमें उसके इंटेल की UHD 630 जो कि ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि यार बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसके परफॉर्मेंस निकाल के देते हैं। अगर इस वाले APU पे आप जो कि ये ट्रिपल टाइटल वाले गेम्स को 1080p लेवल पे लो सेटिंग्स पे बहुत ही आराम से खेल सकते हैं अच्छी खासी FPS पर। अगर बहुत ही बड़ा ये वाला जो कि प्रोसेसर है, इस वाले प्रोसेसर पे आप जो कि फ्यूचर में 1650 या 1660 आप जो कि ग्राफिक कार्ड पेयर कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे आप जो कि बहुत ही नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। अगर इस प्राइस की बात करूँ तो 12,350 रुपीज़ में आपको जो कि ये क्लैरन कंप्यूटर पे आपको जो कि ये प्रोसेसर अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। तो यार आप जो कि वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं, नहीं तो आप जो कि दूसरे वेबसाइट से भी परचेस कर सकते हैं जहाँ पे आपको जो कम प्राइस में देखने को मिलता है, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। बाकी तरह इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखना चाहिए प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ तो दूसरे पीसी बिल्ड में जो कि MSI की तरफ से H410MA Pro जो कि मदरबोर्ड का यूज़ किया है, जो कि बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे जो कि मदरबोर्ड देखने को मिलता है। ये वाला मदरबोर्ड जो कि इंटेल के 10 जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है गाइस। अगर इस वाले मदरबोर्ड में आपको जो कि ये NVMe M.2 SSD का भी स्लॉट देखने को मिल जाता है, और इसमें आपको जो कि ये 2 DDR4 रैम स्लॉट देखने को मिलते हैं जो कि यार 2933 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को सपोर्ट करते हैं। आप देखिए इस पर 3000 मेगाहर्ट्ज़ की भी रैम को यूज़ कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे की दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अगर इस पर आपको DVI पोर्ट एंड HDMI पोर्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। अगर USB पोर्ट या हेडफोन पोर्ट वगैरह सब कुछ इस वाले मदरबोर्ड में आपको देखने को मिल जाता है। बट यार इसमें आपको VGA पोर्ट देखने को नहीं मिलता। आप जो कि इस बात का ध्यान रखना, जब भी आप जो कि मॉनिटर परचेस करने जाएंगे तो यार उसमें जो कि HDMI का कनेक्टिविटी होनी चाहिए। VGA पोर्ट का होगा तो यार यहाँ पे आपको जो कि मदरबोर्ड में VGA पोर्ट का स्लॉट नहीं देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आप जो कि दिक्कत हो सकती है। तो यार जब कभी भी आप जो कि इस वाले मदरबोर्ड के साथ पीसी बिल्ड करेंगे और गाइस आप जो कि मॉनिटर परचेस करने जाएंगे तो यार मॉनिटर में आपको जो कि HDMI की कनेक्टिविटी होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना। अगर जो कि बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे जो कि मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है, बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड गाइस। अगर प्राइस की बात करूँ तो गाइस 5500 रुपीज़ में आपको जो कि है MD कंप्यूटर्स पे अवेलेबल है जो कि मदरबोर्ड देखने को मिलेगा। अगर क्लैरियन कंप्यूटर्स पे भी आपको जो कि मदरबोर्ड अवेलेबल देखने को मिलेगा, वहाँ पे आपको जो कि 5250 रुपीज़ में देखने को मिलेगा। बट यार वहाँ पे आपको जो कि आउट ऑफ स्टॉक देखने को मिलेगा। जहाँ पे भी आपको जो कि कम प्राइस में स्टॉक देखने को मिलता है, आप वहाँ से जो कि परचेज कर सकते हैं। बाकी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखो जो कि मदरबोर्ड को परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँगा, इस वाले पीसी बिल्ड में मैंने जो किया है क्रूशियल की तरफ से ओनली 8 GB की DDR4 वाली यहाँ पे आप जो कि ये रैम यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो कि आपको एकदम बेसिक से यहाँ पे आप जो कि रैम देखने को मिलती है, इस पर आप जो कि हीट सिंक वगैरह देखने को नहीं मिलती है। तो ये यहाँ पे उसकी डिसअपॉइंटिंग बात लगती है इस वाले रैम के बारे में। अगर ये वाली रैम जो कि 2666 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक यहाँ पे जो कि रैम देखने को मिलती है। आप जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को परचेस करने मत जाना, बिकॉज यहाँ पे आपको जो कि प्रोसेसर जो कि 2666 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को सपोर्ट करता है। तो 3000 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को यूज़ करना जो कि मतलब नहीं बनता। तो आप जो कि इसी रैम को परचेस करना, अगर 8 GB की रैम ही इनफ रहेगी। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो गाइस आप जो कि 16 GB की रैम परचेस कर सकते हैं। ड्यूअल चैनल मेमोरी से यहाँ पे उसकी बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगी।
एंड इस प्राइस के आपको गाइस 2950 रुपीज़ में आपको जो कि ये वाली रैम जो कि क्लैरियन कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। बाकी जगह यार थोड़े बहुत यहाँ पे जो कि हाई प्राइस पे देखने को मिल रही है। तो यार इसकी लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाके कि इस वाले रैम को परचेज कर सकते हैं। तो इस वाले पीसी बिल्ड में जो कि ये किंगस्टन की तरफ से NV1 जो कि 500 GB की SSD का यूज़ किया है। हमने यहाँ पे जो कि हार्ड डिस्क का यूज़ नहीं किया। तो यार इस वाले SSD में आपको जो कि 2100 Mbps की जो कि ये रीड स्पीड देखने को मिल जाती है, 1700 Mbps की यहाँ पे जो कि राइट स्पीड देखने को मिल जाती है और एकदम डिसेंट यहाँ पे जो कि SSD देखने को मिलती है। एंड किंगस्टन ब्रांड का नाम आप जानते हैं, बहुत ही बड़ा वेल नोन ब्रांड यहाँ पे देखने को मिलता है और बहुत ही बड़ा यहाँ पे जो कि SSD देखने को मिलती है। अभी फिलहाल के लिए आप जो कि 500 GB की SSD का यूज़ कर सकते हैं। इन फ्यूचर आप जो कि हार्ड डिस्क का भी यहाँ पे यूज़ कर लेना। एंड इस प्राइस के 4690 रुपीज़ में आपको जो कि SSD क्लैरियन कंप्यूटर्स पर अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी बेस्ट बैंक लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखने के SSD को परचेज कर सकते हैं। ना इस बात होती है पावर सप्लाई के बारे में। तो इसलिए पीसीबी में आप जो कि कोर्स की तरफ से आने वाली CV450 जो कि पावर सप्लाई का यूज़ कर लेना गाइस। तो यार ये जो कि बहुत ही बड़ा यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है, ब्रेडेड केबल के साथ वगैरह देखने को मिलती है। 450 वाट की यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई देखने को मिलती है, 80+ यहाँ पे जो कि ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ आती है। अंकल ओवरऑल बहुत ही बड़ा यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई देखने को मिलती है। अगर आप इन फ्यूचर इस पर जो कि ग्राफिक कार्ड पे पेयर करते हैं तो यार यहाँ पे जो कि कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आप जो कि इस पावर सप्लाई पे आराम से जो कि ग्राफिक कार्ड वगैरह अपग्रेड कर सकते हैं। अंकल प्राइस की बात करूँ आपके जो कि पावर सप्लाई 2725 रुपीज़ में आपको जो कि प्राइम ABGB वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगी। इसकी बेस्ट बैंक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखने चाहिए इस वाली पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। नो बस बात होती है कैमरे के बारे में। तो यार कैमरे में आप जो कि एंड की तरफ से IS200TG जो कि कैमरे का यूज़ कर सकते हैं। नो इस वाले कैबिनेट में आपको फ्रंट में 2 RGB स्ट्रिप देखने को मिल जाती है, टेम्पर ग्लास POC स्टोर वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। रियर में आपको 120 mm का एक RGB फैन प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है। बहुत ही बड़ा यहाँ पे उसकी कैमरा देखने को मिलती है, माइक्रो ATX सारे मदरबोर्ड्स पे कैमरा सपोर्ट करती है। और बहुत ही बड़ा यहाँ पे उसकी कैमरा देखने को मिल जाती है, अच्छी अच्छी बिल्ड क्वालिटी वगैरह देखने को मिलती है। जिसमें आप उसके USB 3.0 2.0 वगैरह सब कुछ पोर्ट देखने को मिलते हैं। RGB चेंज करने का भी यहाँ पे उसके बटन देखने को मिलता है। ओवरऑल बहुत ही बड़ा यहाँ पे उसकी कैबिनेट देखने को मिल जाती है। 2790 रुपीज़ में MD कंप्यूटर्स पे आपको अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखने इस वाले कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। नॉज ये कुछ तो हमारा इंटेल बेस्ड गेमिंग पीसी बिल्ड। तो यार ये जो कि पीसी बिल्ड टोटली 31,100 रुपीज़ में कंप्लीट हो जाता है। एंड गाइस इसकी सारी कंपोनेंट्स की लिंक जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से परचेस करने से चैनल को भी थोड़ा बहुत सपोर्ट देखने को मिलेगा। एंड गाइस अगर आप जो कि इस पे इन फ्यूचर ग्राफिक कार्ड पेयर करेंगे तो यार बहुत ही बढ़िया यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और बहुत ही बेहतरीन मैंने यहाँ पे उसकी पीसी बिल्ड सर्च किया है। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना गाइस। 200 सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द चैनल पे कंप्लीट करवाओ यार, बहुत समय से मैं वेट कर रहा हूँ। सर फटाफट से 200 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करवाओ। एंड गाइस इस वीडियो में बस इतना रखते हैं, मिलता है उसके नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, गुड बाय।